हेलो फ्रेंड्स, मैं आई हूँ नरहरा वाटरफॉल धमतरी ज़िले के अंदर एक गांव के अंदर। मैं मेरे फ्रेंड्स और सर मैम के साथ यहाँ पिकनिक मनाने के लिए आए हुए हैं। तो मेरे इस ब्लॉग में लास्ट तक बने रहिए। गुदगुदी कर रही हवा, हल्ला मचा रही है पागल सी ख्वाहिशें, खुशियों की मिली है वजह। कुछ है जुनून सा, कुछ पागलपन है, सौ बातें करता ये बुद्धू सा मन है। कुछ है जुनून सा, कुछ पागलपन है, सौ बातें करता ये बुद्धू सा मन है। करने दे ख्वाबों को बदमाशियां, चलने दे नजरों की मनमानियां, ढूंढे चलो कुछ ठिकाने नए, होने दे पगली पगली सी नादानियां। होश में रहना है कि रहने से होगा क्या, बेहोशियों में है मजा, बचकानी हरकतें जो होती है। तो फ्रेंड, इस ब्लॉग में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।